Okay, so yesterday we did calci. I told you regarding the relative references. Yes? Any doubt in that? The concept of relative referencing is clear. So firstly, write down the question. We have three types of cell, also called as cell addressing. Three cell addressing or three cell references are relative, absolute, and mixed. Three types of cell. हाँ जी कहाँ है देयर आर दे सो थ्री टाइप्स ऑफ सेल एड्रेसिंग फर्स्ट वन इज रिलेटिव सेल रेफरेंसिंग और यू कैन से एड्रेसिंग ओके द सेकंड वन इज एब्सोल्यूट सेल एड्रेसिंग And the third one is mixed cell referencing. Be quick. Shut the door. Okay, so I told you. Now listen carefully. In the relative cell addressing, the cell addresses will change automatically. With context to the cell you are copying, जहाँ पे भी आप paste कर रहे हो उस cell के addresses के accordingly it will change, okay? In absolute no content will be changed, neither column will be changed, no row will be changed, ना ही row change होगी ना ही column change होगा, okay? That will be fixed. जब हमने किसी cell की value को fixed रखना है, come forward. आगे आ जाओ, both of you. Third row. So in absolute the content will be fixed. It will not change. आप जहाँ से मर्जी उसको copy paste करो, paste करने पे भी उसके cell addresses change नहीं होंगे. In mixed cell referencing, either a row will be changed or column will be changed. दोनों में से कोई एक change होगा. ठीक है? Relative में दोनों ही change होंगे. Now example. Now listen carefully here. Look at the example. If I'm saying In the cell C3, the cell address is A1 plus B1. So what will be the content in the cell C4? What will be the content in the cell C4? A2 plus B2. So आपका यहाँ पे देखो C3 है. C3 जब हम C4 में कॉपी कर रहे हैं तो C हमारा क्या है? कॉलम. Is column is changing in this? No. What is changing? The content of row. That means our row is changing. So similarly in the output also, A1 will be changed to A2. आपका कॉलम सेम रहेगा क्योंकि मेरा रिजल्टेंट कॉलम भी सेम आ रहा है C3 से C4. So similarly it will change into the A2. Third row is converted into the fourth row. एक का गैप आया. Similarly हम वन का क्या बन जाएगा? टू. लास्ट बॉय समझ लो. प्लस कॉलम हमारा सेम रह रहा है तो यहाँ पे भी हमारा कॉलम क्या रहेगा सेम इंस्टेड ऑफ वन इट विल बी टू अगर यही चीज को मैंने इस तरह से लिखना होता लेट से आई वांट टू चेंज नाउ C4 वैल्यू आई एम पेस्टिंग दिस फॉर्मूला इन द सेल D5 इन द सेल D5 नाउ यू कैन सी 4 इज चेंजिंग टू 5 एंड C इज चेंजिंग टू D सार्थक मैंने अभी कुछ प्रैक्टिकल करने के लिए नहीं दिया एंड यू नो योर टेस्ट बहुत ही टेस्ट यू नो कि आपको कितना आता था स्टिल यू आर नॉट लुकिंग एट द डेमो कॉपी C4 को हमने चेंज करना है D5 में तो आपका कॉलम भी चेंज हो रहा है आपकी रो भी चेंज हो रही है सी इज चेंज इनटू द डी कितने कॉलम का गैप आया वन तो यहाँ पे भी फिर वन ही कॉलम का गैप आएगा राइट So A will get changed to B and 2, 4 का क्या बना 5, 2 का क्या बनेगा 3. Clear? How to solve these sums? Clear है cell addresses कैसे निकालने हैं? Ayan, look here. Now next is B2. It will be C.
क्या आएगा? जीरो इज थ्री. व्हाट इज हाउ टू डू दिस थिंग? नाउ इन एब्सोल्यूट आई टोल्ड यू, रिलेटिव में क्या है? द कंटेंट विल चेंज. ओके, द कंटेंट विल चेंज इन एब्सोल्यूट. नो चेंज इन द कंटेंट. तो हाउ वी विल कम टू नो कि ये एब्सोल्यूट है, ये चेंज नहीं होगा? So we have one special symbol that is called dollar sign. So जब भी आपको absolute बनानी है, so we will make our cell references absolute by putting the two dollar sign. जिसके भी आगे आपने dollar लगा दिया, that means row content आपका change नहीं होगा. So absolute में ना ही row change होगी, ना ही column change होगा. So we have to put two dollar sign in front of row also, in front of column also. So dollar A, डॉलर थ्री. तो दैट मीन्स ए थ्री के अंदर जो भी वैल्यू है वो फिक्स है. जब आप इसको कॉपी कर रहे हो कहीं पे पेस्ट कर रहे हो, वही सेम वैल्यू फिक्स हो. इट विल नॉट चेंज. इन एब्सोल्यूट द कंटेंट विल नॉट चेंज. ओके, सिमिलरली मिक्स्ड रेफरेंसिंग मीन्स पार्शियली योर कंटेंट विल चेंज. पार्शियली चेंज, पार्शियली चेंज मीन्स आइदर द रो विल चेंज और अ कॉलम विल चेंज, दोनों नहीं चेंज होंगे. अगर हम एब्सोल्यूट में कह रहे हैं हमारा रो और कॉलम दोनों नहीं चेंज होंगे, हमने इसको एब्सोल्यूट बनाया बाय यूजिंग टू डॉलर साइन, सो इन मिक्स्ड रेफरेंसिंग व्हाट इट विल बी? वन डॉलर साइन. जिसको भी आपने फिक्स रखना है उसके आगे आप डॉलर लगाओगे. जिसको आपने रिलेटिव बनाना, दैट विल बी अ सिंपल सेलर लाइन. ओके, फॉर एग्जाम्पल इफ आई एम सेइंग ए डॉलर थ्री. ए डॉलर थ्री का मतलब यहाँ पे क्या है? कौन सी चीज एब्सोल्यूट हो गई आपकी? Absolute कौन सा बना? Row. Your row will be fixed. Column can be changed. Okay. Similarly, you can say now you can make your column as absolute and row as relative. जिसके आगे dollar है वो क्या है? Absolute का. Okay. Absolute cell referencing में कोई भी content आपका change नहीं होगा. It will be fixed. So that's why two dollar signs will be there. आपको अगर एग्जांपल पूछी जाए तो आपके स्टेट में कुछ भी सेल एड्रेस बता देना है. रिलेटिव में नो डॉलर साइन, एब्सोल्यूट विल हैव टू डॉलर साइन एंड मिक्स्ड रेफरेंसिंग मींस पार्शियल मॉडिफिकेशन कैन बी देयर. सो आइदर द रो विल बी फिक्स्ड और अ कॉलम विल बी फिक्स्ड. नाउ हाँ जी, सेम एज इट इज. ओके, यहाँ पे हमने यहाँ पे चेंज करा सी थ्री इक्वल टू ए वन प्लस बी वन. देन वी कॉपीड दिस फॉर्मूला इन टू द सेल सी फोर. We got this result. We got this result. Now once again I am going to make the same formula. C3 equal to A1 plus B1. Now B1 is as the absolute value. So when I will change or copy the formula into the another cell, now what will be the result? A2 plus B1. A2 plus B1. So it will be same. Okay. So no change in dollar B, dollar one, because this is absolute. Clear? So इसकी value as it is ही copy होगी sir. Only thing is जो आपका first वाला relative part था, that will get changed, but the absolute part will remain fixed. Right? Now coming on to the mixed, the same example C3 equal to A1 plus, now I'm making as B dollar one. So when changing to the D4, what will be the content? D2 plus column is changing. So resultant may be change hoga. Kya aega? A1 will get changed to B2. B2, right. And next? C dollar 1. क्योंकि डॉलर वन आपका एब्सोल्यूट है वो तो चेंज नहीं होगा, लेकिन उसका कॉलम पार्ट तो रिलेटिव है, सो दैट कैन बी चेंज्ड. ओके, नोट डाउन दीज एग्जांपल्स. तीनों रेफरेंसेस बच्चे क्लियर है? एब्सोल्यूट, रिलेटिव एंड मिक्स. एनी डाउट टू एनीवन? Bhavesh, any doubt, Bhuchet, Dhruv,
आपको दिखाई दे रहा है पीछे से? We just have to check while copying the formula whether the cell address is of type relative or is it of type absolute or of type mixed. Okay, relative whole of the content will change, absolute no content will be changed, and in partially modification kisme hoti hai hamari mixed reference. Okay, then kal wale example kare jo kal humne class mein discuss kari hai. फॉर्मूला और फंक्शन किया था हमने कल, सो वी विल बी डूइंग प्रैक्टिकल टुडे. ओके, अयान हो गया, सर्विस को बनने क्लियर है आपको? यस, लेट मी नो. नोटेड. लास्ट में क्या था? C3 की वैल्यू गिवन है A1 + B$1. सो व्हेन वी हैव टू कॉपी दिस इनटू द सेल D4, सो दैट मींस अवर कॉलम इज आल्सो चेंजिंग, द रो इज आल्सो चेंजिंग. तो A1 will get changed to B2 क्योंकि कॉलम भी चेंज हो रहा है, रो भी चेंज हो रही है विद द गैप ऑफ 1, राइट? देन B$1, नाउ $1 इज एब्सोल्यूट सो दैट विल बी सेम. ओके, B हमारा रिलेटिव है, रिजल्टेंट आउटपुट भी गैप आ रहा है विद द वन गैप, सो दैट कैन बी चेंज टू B × C. क्लियर है यान? Then A1 + $B$1. C3 का कंटेंट आप C4 में कॉपी कर रहे हो, तो A1 विल गेट चेंज टू A2 क्योंकि हमने C3 से C4 में कॉपी किया. तुम्हारा कॉलम सेम रह रहा है, ओनली रो इज चेंजिंग, सो दैट्स व्हाई 1 इज चेंजिंग इनटू 2. सेकंड पार्ट में मैंने $B$1 किया, दैट मींस दिस इज माय एब्सोल्यूट वैल्यू. Neither the column will change nor the row will change. It will be as it is. It will be fixed. Okay. Now come on to the calci part, the practical part. So make a worksheet side by side. Open calci, everyone. आइटम को आइटम ने क्वांटिटी रेट पर यूनिट प्राइस, यू कैन डू द फॉर्मेटिंग. Visible. Clear. So this way you can merge the cells. I have merged the heading. Write the content in the first cell. Here you will get the option on the formatting toolbar for merge cells. Okay. So this way you have to merge the cells into one cell. Merging means combining two or more cells into one cell. जैसे हम राइटर में करते थे ना टेबल के लिए. ओके, क्लिक सम आइटम कोड. Thank you.
नाउ गिव द रेट पर यूनिट, प्राइस कैसे कैलकुलेट करते हो? इफ द क्वांटिटी इज गिवन, द रेट पर यूनिट इज गिवन, देन हाउ विल यू कैलकुलेट द प्राइस? क्वांटिटी इनटू रेट. क्या फॉर्मूला बनेगा? लुक एट द स्क्रीन, टेकिंग द प्रॉपर सेल रेफरेंसेस, नाउ टेल मी द फॉर्मूला, बट आई विल राइट इन द सेल E3 इक्वल टू C3 into D3. Okay. How to set the data in the cells? I told you two methods. How you can set the data? Okay. क्या आप data को enter कैसे करो? Set कैसे करो? By typing on a set. Either you can simply press enter key from the keyboard or the enter button on the formula bar. एक्सेप्ट बटन, ओके. चाहे तो कंटेंट टाइप करके ये टिक बटन जो आपको एक्सेप्ट बटन आ रहा है फॉर्मूला बार पे, यू कैन क्लिक ऑन दिस और डायरेक्टली यू कैन प्रेस द एंटर की. 10 × 5 = 60 इट इज गिविंग मी अकॉर्डिंग टू द फॉर्मूला. लुक एट द फॉर्मूला वंस अगेन. C3 मल्टीप्लाई बाय D3. नाउ फॉर गिविंग अ मल्टीप्लीकेशन सिंबल, विच सिंबल वी हैव टू यूज? एस्ट्रिक साइन, द स्टार साइन. अगर आप सिंपली एक्स लगा रहे हो दैट विल बी एक्ट एज अ एक्स, नॉट एज अ मल्टीप्लीकेशन. ओके. नाउ वी डिड द कंसेप्ट ऑफ ऑटोफिल. नाउ लुक हियर एवरीवन, लुक एट द स्क्रीन. ध्रुव एंड भावेश, तो फर्स्ट सेल पे मैंने क्या लगाया? I applied the formula that is equal to C3 multiplied by C3. Okay. Next, I do not want to type the formula again and again. So what I can do is, no. क्या करेंगे हम? Formula को कैसे copy करेंगे? Using autofill. The feature name is autofill. So this is called a fill handle. Look at the position carefully. So this is a cell where I have got the result. Now on the right side bottom corner, you can see a small square. You can see a small square. Yes. This is called a fill handle. We will simply drag it, and the cell addresses will get changed. Now why the cell addresses are getting changed? Because these are the relative cell address. हमने बनाया C3 into D3. So when we copy down into the E4, automatically C3 into D4 or D3 gets copied into C4 into D4. अभी हमने relative के examples करी है ना? Yes, Ayan क्या हुआ? Confused हो रहे हो? E3 में बच्चे क्या लगाया? किधर देखो आप अंदर? E3 cell के अंदर हमारे पास formula था equal to C3 into D3. When I copy this formula using a fill handle in the cell E4 now. तो E4 में C3 D3 कैसे कन्वर्ट होगा? कॉलम तो मेरा वही रह रहा है, E3 से E4 में आ रही हूँ, ओनली रो इज चेंजिंग. तो फिर रिजल्टेंट में भी क्या होगा? अकेली रो ही चेंज होगी. C3 इंटू D3 की जगह पे क्या आपका आ जाएगा? C4 इंटू D4. क्लियर? लाइकवाइज आई हैव अप्लाइड द फॉर्मूला, आई हैव कॉपीड द फॉर्मूला टू ऑल द सेल एड्रेसेस. यहाँ तक क्लियर है सबको? यहाँ तक हो गया सबका? कर लो. Yes.
So we have done till the formula for finding the price, that is rate into quantity. Then we use autofill and the content will get changed due to the relative cell addressing. Okay, relative से हमारे addresses किसी ने change हो गए. Now the next function is I want to calculate the total amount that is to be paid. So what will be the formula for this? टोटल अमाउंट कितना पे करने है कैसे निकालेंगे सम ऑफ प्राइसेस फॉर ईच प्रोडक्ट ओके सो यू कैन आइदर यूज फॉर्मूला फॉर दिस और यू कैन यूज अ फंक्शन कल हमने क्लास में क्या था फॉर्मूला लगाना तो क्या फॉर्मूला लगाओगे सार्थक व्हाट विल बी द फॉर्मूला इन दिस सेल मुझे अमाउंट निकालना है फॉर ईच आइटम आई हैव अ प्राइस नाउ So how I will find out the total amount to be paid? Tell me the formula for this. Amount कैसे निकलेगा चलिए ये बताओ. आपने five items purchase करी हैं, तो आप total five items का जितना amount बन रहा है उसको add करके दोगे, shopkeeper को जितना ही bill pay करोगे, तो क्या formula लगेगा यहाँ पे? Equal to okay. E3 में क्या पड़ा है 50 सो आई वांट टू ऐड दैट वैल्यू सो E3 नेक्स्ट प्लस यस यस हां जी E7 क्लियर यही फॉर्मूला बनेगा सही बताया इसने बताओ द फॉर्मूला इज करेक्ट और नॉट करेक्ट है ऐसे ही बनेगा सो दिस इज वन वे we are using a formula okay so this way I will get the total amount agar mujhe yahan pe instead of formula function apply karna aata to who will tell kya aayega milan function lagana hai to kaise lagayenge kaise lagayenge what is the syntax of function kalam ne kiya hai class mein syntax kya hota hai function ka what are the parts of function कल हमने किया कि चाहे हम इक्वल टू करके एडिशन ऑपरेटर के साथ फॉर्मूला बना सकते हैं ओके सेकंड वे इज वी कैन यूज अ फंक्शन द सिंटैक्स ऑफ राइटिंग अ फंक्शन इज फर्स्ट थिंग इज इक्वल टू देन फंक्शन का नेम क्या लगेगा सम पैरामीटर्स आर्गुमेंट लिस्ट मींस वी विल गिव अ रेंज कहां से कहां तक रेंज देंगे अब किसको ऐड करना है हमने E3 से लेके E3 colon E7 any doubt in the function to anyone function देख लो एक बार दोबारा से अब पहले फॉर्मूला देखो फॉर्मूला में क्या आ रहा है equal to E3 plus E4 plus E5 plus E6 plus E7 sum अगर function लगा रहे हो तो equal to sum colon E3 colon E7 in a bracket. Clear? Either you can use a formula or you can use a function. अब आप दोनों वैसे करोगे तभी आपको आएगा. Write the formula as well as function. नहीं क्लियर हुआ बच्चे दोबारा पूछ लो अदरवाइज आगे वाले कंसेप्ट क्लियर नहीं होंगे किसी को कोई डाउट है लेट मी नो हाँ जी एनी डाउट इन द फॉर्मूला और फंक्शन टू एनीवन ऑटोफिल क्या करना है आपके पास ये वैल्यू है आपको सेम फॉर्मूला कॉपी करना है आपको पता है कि मल्टीप्लाई ही होना है सी और डी कॉलम का हमें पता है सी और डी का मल्टीप्लाई ही होना है सो वी विल नॉट राइट द फॉर्मूला अगेन एंड अगेन हम खुद ही टाइप करेंगे ओके ओनली वंस वी विल टाइप द फॉर्मूला मैंने फर्स्ट सेल के लिए फॉर्मूला टाइप कर दिया Now with the help of this auto field, ये आपको दिख रहा होगा small square handle is there at the bottom right corner. Okay, on a cell. Cell को select करो. You will get a small square at the bottom right. Now simply look here, बच्चे. Now simply you just have to drag it like this. जब आप इसको drag करेंगे, automatically your value will get filled. इसी का एक और आपको बताती हूँ. ये तुमने value fill करी तो हमारे पास formula copy हो गया. If I'm entering some text, let it be
like this. Okay, so when I will, so you can see, this is autofill. I have just entered Sunday. The rest of the values, because this is a predefined list. Okay, ऐसे आप मंथ भी कर सकते हो. Numbers, positive numbers, then even numbers, odd numbers. Clear है? Autofill नहीं पता चला? ऑटोफिल से टेक्स्ट वैल्यूज करके देख ली है. The formula and function both are clear. How to use. अभी हमने मल्टीप्लाई से भी करा. We did C3 into D3. So instead of using the asterisk sign, I can also use the product function. जैसे हमने प्लस ऑपरेटर के लिए कौन सा फंक्शन करा सब. सिमिलरली फॉर मल्टीप्लाइंग एनीथिंग यू कैन यूज अ प्रोडक्ट फंक्शन एज वेल. द सेम वे वी डिड फॉर द सब. कैसे लगाएंगे? इक्वल टू प्रोडक्ट. नाउ वी हैव टू स्पेसिफाई अ रेट. लिस्ट ऑफ आर्गुमेंट दैट इज क्वांटिटी इनटू रेट. सो आई एम हैविंग टू सेल्स ओनली. कल मैंने बताया था अगर आपके पास मल्टीपल सेल्स है यू कैन गिव अ रेंज. हम कॉलन सिंबल की हेल्प से रेंज डिफाइन कर सकते हैं. इफ देयर आर ओनली टू सेल्स यू कैन सिंपली पुट अ सेमीकोलन. सेमीकोलन. ओके, सो लुक हियर. सो C3 इनटू D3. तो मैं यहाँ पे ऑपरेटर नहीं यूज कर रही. जब हमने फंक्शन लगाना है वी विल नॉट यूज ऑपरेटर. ओके, वी विल सिंपली पुट द आर्ग्यूमेंट. C3 सेमीकोलन D3. क्लियर है शुभम? अगर दो सेल्स है तो कैसे सेमीकोलन से दे सकते हो? मल्टीपल सेल्स है देन यू हैव टू इंक्लूड अ कॉलन सिंबल फॉर गिविंग अ रेंज. हां जी अश्विन. हमें एक बार सम का फंक्शन पूछना था मैम. सम का इक्वल टू सम ब्रैकेट्स के अंदर आपने रेंज डिफाइन करनी है. रेंज मींस कौन से सेल्स की आपने एडिशन करनी है. नाउ आई वांट टू ऐड E3 से लेके E7.
So you can look in the formula bar equal to sum E3 colon E7. E3 क्या है मेरा starting cell address, the last cell address is that is E7. Okay? So this way you will put the cell addresses in the form of range in the parenthesis, the argument list in the function, and the range is to be separated by colon symbol. Starting cell address, colon symbol, and then the ending cell address. Agar do hi cells hai, you need not to form any range. You can simply put semicolon inside the cell addresses. Clear, Ashmit? Yes, ma'am. Thank you, ma'am. Yes, any other doubt? I hope ye wali worksheet sabki ban gayi hai sab tak. So tomorrow on the same worksheet we will apply max and minimum function. Okay, तो सम वाला आज आप करके जाओगे, इसको कंप्लीट करो जल्दी से. फॉर्मूला ऑल्सो फंक्शन टू प्रोडक्ट वाला फंक्शन लगा के देखो. भाविश सबकी वर्कशीट हो गई है, आप अभी स्टार्टिंग पे हो. डन शुभम, मिलन, वैभव, सार्थक, एनी डाउट? क्लियर हो गया आपको? इधर लास्ट टू बॉयज हो गया? यस, बिहेव योरसेल्फ. आप दोनों का ही रहता है, सारी क्लास में कर लिया है. आपका हो गया बच्चे इधर. To save this worksheet, we will use the max and min function tomorrow on the same worksheet. Okay.